बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम यार मोहम्मद है। हमारा ताल्लुक़ कोयटा बलूचिस्तान से है। तो आमिर शहजाद साहब का हम लोगों ने वीडियो फेसबुक पे देखा, तो मेरे भाई को तकरीबन 6-7 साल से यही प्रॉब्लम थी कि इनके पाँव में जो है ना सुनपन हो जाती थी और चलने से रह जाता था। तो वीडियो देख के हमने तकरीबन 3 महीने पहले वीडियो के बाद जो है ना कुछ पैसे बराबर किए और यहाँ आ गए। और हम आमिर शहजाद साहब के बहुत शुक्रगुजार है कि बहुत बेहतरीन ट्रीटमेंट करवाया। बहुत ही लोगों के बारे में आप क्या कहते हैं? लोगों के बारे में हम यही कहना चाहते हैं कि लोगों को जो है ना यहाँ आए, अपने जो है ना ट्रीटमेंट करवाएं। बिल्कुल बेहतरीन इलाज है, बग़ैर दवाई के, बग़ैर इंजेक्शन वगैरह के। तो हमने यहाँ भाई ने बहुत इलाज भी करवाया, कराची शहर, कोयटा, जहाँ जहाँ हुआ इलाज करवाया, लेकिन उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। यहाँ से बहुत माशाल्लाह बेहतरीन फ़र्क पड़ा है, 100% अच्छे हुए हैं। शुक्रिया। बहुत शुक्रिया।